तो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? और आप देख रहे हैं NegiRider007 का यूट्यूब चैनल। तो आज हम फिर से आ गए हैं एक नई वीडियो के साथ, जो कि होने वाली है एक व्लॉगिंग वीडियो। और अभी मैं आया हुआ हूँ कहीं बाहर। बाहर से मतलब मेरा है कि मैं अभी कहीं, मेरा एग्ज़ाम चल रहा था तो मैं किसी एग्ज़ाम के लिए आया था। तो अभी एग्ज़ाम मैंने दे लिया है। मैं सोच रहा था कि मॉर्निंग में वीडियो बनाऊं, बट मैंने वीडियो इसलिए नहीं बनाई क्योंकि बहुत ज़्यादा उस टाइम पर टेंस टाइम रहता है, क्योंकि थोड़ा सा लेट भी मैं हो चुका था, तो इसलिए मैंने उस टाइम वीडियो नहीं बनाई। तो इस टाइम वीडियो लेके आ गया हूँ मैं आपके लिए। तो ये जस्ट एक नॉर्मल ब्लॉग है। तो ये रोड, वैसे मैं इस रोड को यूज़ करता हूँ कभी उत्तराखंड जाने के लिए, जैसे कि मैं जाता हूँ नैनीताल साइड, या फिर आपके नैनीताल जा सकते हो उस रोड से आप, या फिर रामनगर। तो आप मैं इसी रोड का यूज़ करता हूँ। ये रोड मुझे बहुत ज़्यादा शॉर्ट पड़ती है और बहुत ज़्यादा मैं टाइम से पहुँच जाता हूँ। आई थिंक मैं यहाँ से शायद अभी अगर नैनीताल देखूँ तो 70 to 80 किलोमीटर के समथिंग होगा, इससे ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ से बहुत ज़्यादा मतलब पास पड़ता है, तो इसलिए मुझे ये रोड बहुत ज़्यादा पसंद है। थोड़ा सा एरिया थोड़ा मतलब ऐसी है नॉर्मल टाइप, तो थोड़ा प्रिकॉशन से बाइक यूज़ करनी पड़ती है, क्योंकि पता नहीं कौन कब कहाँ से कोई आ जाए रोड क्रॉस कर ले। क्योंकि यहाँ ज़्यादातर लोग सब फार्मर टाइप है, तो उनके पास पेट एनिमल्स होते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती है कभी कभी। बाकी मेरे को जगह बहुत अच्छी लगी, बहुत खूबसूरत नज़ारा है। देखिए कितना अच्छा मतलब व्यू है यहाँ पर, बहुत मज़ा आता चलाने में बाइक। तो वैसे तो मेरा चैनल एक ब्लॉगिंग चैनल होने वाला था, बट ड्यू टू सम रीज़न्स, तो आपको पता ही है लॉकडाउन वगैरह लग जाने के टाइम पे मैंने चैनल स्टार्ट किया था, तो थोड़ी प्रॉब्लम मेरे सामने आ गई थी। तो इसलिए फिर मैंने अपने चैनल में थोड़ा बाइक वगैरह के रिव्यूज़ करने स्टार्ट कर दिए, क्योंकि वो भी ज़रूरी है, पता होना चाहिए, हमें नॉलेज होनी चाहिए बाइक के बारे में कि मार्केट में क्या बाइक चल रही है, क्या इसका रिस्पॉन्स है इस टाइप का। तो नज़ारा देखिए, आप नज़ारे का मज़ा लीजिए। वैसे इस रूट की बात करें तो ये रूट आपको पड़ता है मुरादाबाद से। जब आप निकलते हैं तो मुरादाबाद से आप आउटर साइड आकर आपको ये रोड पड़ता है डिलारी करके कोई जगह पड़ती है, ठाकुरद्वारा डिलारी। तो इस साइड की ये रोड है। नहीं तो आप अगर दिल्ली साइड से आ रहे हैं तो वाया हल्द्वानी वगैरह रुद्रपुर होते हुए आप जाते होंगे उत्तराखंड, अगर आप एंटर कर रहे हो तो काशीपुर में, या फिर रामनगर के साइड या इस साइड जा रहे हो तो। बट अगर आप कभी मुरादाबाद के साइड से, अगर अंदर के साइड से आ रहे हो, तो आप इस रोड को एक बार ज़रूर मैप में सर्च मार के भी इस साइड आ सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छी रोड है, और सबसे अच्छी बात यह है कि किलोमीटर्स आपके बहुत कम लगते हैं, और आप इजीली जो है यहाँ से अच्छा एनवायरनमेंट इस साइड का और अच्छा व्यू है, तो आप यहाँ से इंजॉय करते हुए अपना उत्तराखंड के अंदर एंटर कर सकते हैं। नैनीताल अगर घूमने जा रहे हो तो उसके लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, बट आपको वही है कि आपको फिर थोड़ा सा रामनगर से होते हुए जाना पड़ेगा, जो कि आपका पड़ेगा रामनगर के साइड से आपका पड़ेगा, और कालाडूंगी रोड के साइड जाना पड़ेगा आपको। सिंगल रोड है वैसे वो, इस टाइम पर थोड़ा बारिश वगैरह की वजह से मौसम थोड़ा ख़राब चल रहा है, तो अभी वो लोग कुछ लोग उस रोड्स को अवॉइड कर रहे हैं। अगर आपको वहाँ का कुछ नॉलेज है उस रोड का, या फिर एनवायरनमेंट थोड़ा माहौल थोड़ा अच्छा हो गया, बारिश वगैरह ज़्यादा नहीं हो रही, तो आप रोड को यूज़ कर सकते हो।
नहीं तो थोड़ा रोड ऐसी ही है मिड कंडीशन में। तो बाकी आप अगर जाना चाहते हो तो एक बार आप इंफॉर्मेशन लेके जा सकते हो। और अगर मैं कभी इस रोड से जाता हूँ तो मैं इस रोड का वीडियो ज़रूर आपके लिए डाल दूँगा। वैसे इस एरिया के अकॉर्डिंग फ्यूल पम्प्स यहाँ काफ़ी सारे हैं, थोड़ा दूरी दूरी पर हैं, बट हैं अवेलेबल, आपको फ्यूल हो जाएगा, कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं है। थोड़ा सा गर्मी ज़्यादा होने की वजह से थोड़ा इस टाइम पर बाइक चलाने में प्रॉब्लम आती ही है। तो मुरादाबाद से जहाँ मैं एग्ज़ाम देने जाता हूँ वो अप्रॉक्स 35 किलोमीटर है यहाँ से, थोड़ा दूर है, बट कोई नहीं। माहौल देखिए, नज़ारा, व्यू देखिए कितना अच्छा है। ये चल रहा है ट्यूबवेल, जिससे कि खेतों की सिंचाई वगैरह होती है। अभी मैं एक गांव की साइड से जाऊंगा अंदर होके, गांव के एरिया है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे, तो मैं उस रोड को प्रेफर करता हूँ क्योंकि मुझे वो एरिया थोड़ा अच्छा लगता है। थोड़ा रोड वगैरह थोड़ा ठीक नहीं है, बट कोई नहीं, थोड़ा सा ऑफ रोडिंग के मज़े भी उस रोड से हमको आ जाते हैं। बस अपाचे 200 में मुझे एक ही थोड़ा सा प्रॉब्लम लगी है, एक चीज़ की मैं शेयर करना चाहता था कि थोड़ा सा सस्पेंशन इससे कुछ ज़्यादा ही स्टिफ है, मतलब थोड़ा हार्ड बोल सकते हो, थोड़ा हार्ड लगते हैं मेरे को। कि मतलब कभी अगर गड्ढे वगैरह आते हैं रोड्स पे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत मुझे लगती है कभी कभी कि हो रही है इसमें। बाइक पर ज़्यादा देर तक आप ऑफ रोडिंग का मज़ा इससे नहीं ले सकते क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा ही हार्ड हैं सस्पेंशंस, क्योंकि ये एक रेसिंग बाइक है, एक स्पोर्ट्स बाइक है, तो इसके अकॉर्डिंग इसके सस्पेंशन को मैनेज किया होगा, तो शायद इसलिए थोड़ा हार्ड लगते हो। बाकी मालूम नहीं मेरे को 180 और 160 का क्या है, उसमें कंफर्टेबल है या नहीं है। हाँ, यहाँ से हम एंटर होते हैं उस खूबसूरत नज़ारे की तरफ। तो यहाँ से मेरे को ये व्यू बहुत अच्छा लगता है कि दोनों साइड से पेड़ वगैरह हैं और अच्छा एकदम बिल्कुल अच्छा सा ठंडा ठंडी हवा फील होती है बॉडी में। तो ये व्यू मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, ख़ास तौर से इस राइड पे मैं इसको फुल एंजॉय करता हूँ। तो मैंने सोचा कि चलो आप लोग भी थोड़ा सा एंजॉय कर लो। मतलब कितना खूबसूरत लगता है, ऐसा लगता है जैसे किसी गार्डन में से निकल रहे हो। ग्रीनरी बहुत ज़्यादा अच्छी है यहाँ की, नहीं तो ये ऐसी चीज़ें शहर में देखने के लिए कहाँ मिलती हैं। ये व्यू आपको शहर में देखने के लिए नहीं मिलेगा, वहाँ सिर्फ आपको गाड़ियाँ, ट्रैफिक्स और बस यही मिलने वाला है, और कुछ कलाकार लोग, और कुछ नहीं। ब्यूटीफुल नज़ारा है, ब्यूटीफुल। तो आप इंजॉय कीजिए इस व्यू का।
बताना भूल गया आप लोगों को, क्योंकि पहले मेरा एग्ज़ाम इस कॉलेज में पढ़ा था, तो मैं पहले यहाँ आता था एग्ज़ाम देने, बट उसके बाद फिर जो राइट साइड में था अभी, तो फिर उसके बाद एग्ज़ाम सेंटर चेंज हो गया था इस बार, तो थोड़ा आगे जाके पड़ गया, तो थोड़ा दूर पड़ता है। कभी कभी थोड़ा सा एनर्जी आ जाती है शरीर में, बूस्ट हो जाती है। थोड़ी देर बाइक चलाओ तो इंजन थोड़ा गर्म होने के बाद एक अच्छा फील होता है, फिर मन करता है कि बहुत ज़्यादा पावर सी फील होने लगती है, फिर मन करता है एक्सीलेटर देते जाओ। बट अपन अभी कंट्रोल करेंगे, यहाँ पर कोई रिस्क नहीं। ये देखिए क्या ही खूबसूरत ग्रीनरी है यार, भाई गॉड, मतलब मज़ा आता है। और क्या ठंडी ठंडी हवा मेरे को फ़ील हो रही है, आप लोग यकीन नहीं मान सकते, बहुत अच्छा फ़ील हो रहा है। इतनी मतलब धूप होने के बाद भी काफ़ी अच्छा फ़ील हो रहा है, नहीं तो गर्मी में हालत ख़राब हो जाती है। जहाँ जहाँ पर ये अच्छा थोड़ा छाँव सी लग रही है ना, वहाँ पर थोड़ा सा मतलब अच्छा फ़ील हो रहा है। और जैसे ही पेड़ हट रहे हैं वैसी इतनी गंदी गर्मी लग रही है, एकदम भक्का मार रहा है। तो यहाँ से हम लोग राइट ले लेते हैं, जहाँ से कि हम एंटर करने वाले हैं गांव के अंदर। तो रोड थोड़ा सा बेकार रहने वाली है, बट कोई नहीं, हम एंजॉय लेते हैं ग्रीनरी का, जो कि अच्छा सीन बनने वाला आगे अभी। तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम करती है अपाची, क्योंकि इसका सस्पेंशन ज़्यादा हार्ड है, तो थोड़ा सा पेन फील करवाता है बैक में, और आपके हाथों में भी अच्छा खासा पेन आपको फील करने के लिए मिल जाएगा। मैं भी आपको अपना हाथ दिखाता हूँ, तो देखिए थोड़ा रेडिश सा हो गया काफ़ी ज़्यादा, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम करती है ये बाइक। मेरी हाइट है 6 फीट, तो मेरी हाइट के अकॉर्डिंग तो मुझे हैंडल बार्स इसके काफ़ी ज़्यादा डाउन लगते हैं, तो थोड़ा सा मतलब हाथ में जो है रेडिश हो जाता है, और थोड़ा सा प्रॉब्लम मुझे करने लगती है बैक में। कम गियर में काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्स दे देती है बाइक, क्योंकि स्पोर्ट्स बाइक है, 200 सीसी का इंजन है इसमें, तो काफ़ी ज़्यादा पावर मिल जाती है। अचानक से कभी आप ब्रेक लगा कर अगर उठाते हैं कम गियर्स पे, तो एकदम से आपको मतलब अच्छा रिस्पॉन्स देती है। टोटल रिस्पॉन्स काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि तभी इसका नाम RTR है। तो यही वो व्यू है जिसकी वजह से मैं इस रोड से जाता हूँ या फिर आता हूँ इस साइड से। थोड़ा शॉर्ट भी पड़ता है ये रोड, और अच्छा लगता है इस रोड से आना जाना, क्योंकि साइड में बहुत अच्छी ग्रीनरी होने वाली है। लेफ़्ट और राइट दोनों साइड में अच्छी ग्रीनरी है, तो एकदम अच्छा फील होता है, और ठंडी ठंडी हवा महसूस होती है आपको अपने हाथ पर या फिर बॉडी पर। तो जस्ट ये फील लेता हूँ मैं यहाँ पर, जैसे कि उत्तराखंड जाने का कोई फ़ील हो, क्योंकि वहाँ भी जाते तो ठंडी ठंडी हवा फील होती है बॉडी पर। क्या ही खूबसूरत नज़ारा है।
ज़्यादा गड्ढे रोड पे, ज़िंदगी में भी गड्ढे और रोड पे भी गड्ढे, हर जगह गड्ढे मिलते हैं। तो जैसे कि आपको पता ही होगा स्लोगन है ना, दुर्घटना से देर भली। तो कोई दिक्कत नहीं है, हमारे पास बहुत टाइम है, हम आराम से चलते हैं, रिस्क लेने का कोई वो नहीं मतलब बनता। वैसे भी हम लोग तो राइडर लोग हैं, इंजॉय लेते हैं राइड का, चाहे कैसी भी सिचुएशन हो। यही तो हमारा काम है, इंजॉय लेना। थोड़ा सा आगे जाकर अच्छी रोड आने वाली है। जो सिटी बाइक होती है, नॉर्मल जो सिटी के लिए बाइकें आती हैं, जैसे आपकी स्प्लेंडर, हीरो प्रो, शाइन, इस टाइप की बाइकें जो है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बाइक रहती है सिटी के हिसाब से, और काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल होती हैं। अगर आप ऐसे किसी गंदे से रास्ते पर जा रहे हो तो उसके लिए आपको बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, आप उसे कितने भी भगाओ आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। क्योंकि वो बाइक है, मेरे घर पे भी कभी यूज़ करता हूँ तो मेरे को इसके ज़्यादा अच्छा उसका सस्पेंशंस लगते हैं और काफ़ी ज़्यादा स्मूथ सस्पेंशन है। आपका कभी तो मेरे को गड्ढे फील नहीं होते हैं, पर इस बाइक पे छोटा से छोटा गड्ढा भी फील हो जाता है, और बड़े तो फिर दिक्कत ही कर देते हैं। तो थोड़ा सा अच्छी रोड आ चुकी है और ये बीच में से भयानक सा नाला पार करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो इस अच्छी रोड का अच्छा सा इस्तेमाल करेंगे अभी, और हमने इस्तेमाल कर दिया है। थोड़ा सा बाइक को भगाएंगे क्योंकि मैं बोर हो चुका हूँ गड्ढों में चला चला के, ऑफ रोडिंग चला चला के मेरे हाथ सुन्न हो चुके हैं। आई होप कि आपको विंड नॉइस नहीं आ रहा होगा ज़्यादा, अब थोड़ा बहुत आ रहा होगा तो उसके लिए सॉरी। बाकी एंजॉय कीजिए आप लोग।
पेड़ वगैरह थे तो अच्छा लग रहा था, बट यहाँ पे तो कुछ ज़्यादा ही हद से ज़्यादा गर्मी, तो ज़बरदस्त। तो ये जो ब्रिज है ये है रामगंगा के ऊपर, जो कि यहाँ पर एक रामगंगा विहार पड़ता है, तो वहीं से ये गंगा जी बहती हैं और ये ब्रिज गंगा जी के ऊपर बनाया है। इस साइड से रिवर क्रॉसिंग है ये। तो इतना ज़्यादा अभी ये रोड चलती नहीं है क्योंकि यहाँ पर लोग थोड़ा कम आते हैं इस साइड से, क्योंकि ये मुरादाबाद से बहुत ज़्यादा अंदर की साइड है। अगर आप मुरादाबाद रोडवेज़ की या फिर रेलवे स्टेशन की साइड से आते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा अंदर आके पड़ता है, तो इसलिए लोग यहाँ से काफ़ी कम आते हैं, क्योंकि बाकी लोग सब बाहर से बाहर चले जाते हैं, बाईपास निकल जाते हैं। वीडियो आपको अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। चैनल पे अगर नहीं आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। पूछता है बाइक राइडर, इतने गड्ढे आखिर क्यों? तो गाइस आपको वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दें। चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसी किसी अदर वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।